सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube चैनल मेक लाइफ इजी को और बेल आइकन को दबाइए जिंदगी बदल देने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल मेक लाइफ इजी में। आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ मुंह की बदबू को दूर करने के कुछ घरेलू उपाय। तो चलिए शुरू करते हैं। 2 चम्मच नींबू का रस 1 गिलास गुनगुने पानी में मिलाकर दिन में 2 बार कुल्ला करें। कुछ दिन लगातार इस उपाय को करने से मुंह से आने वाली बदबू बंद हो जाती है। थोड़ा सा नमक सरसों के तेल में मिलाकर दांतों और मसूड़ों की मालिश करें। इस देसी नुस्खे को रोजाना करने से बदबू की शिकायत दूर होती है और दांत भी साफ होते हैं। अनार के छिलके पीसकर चूरन बना लें। इस चूरन को रोजाना सुबह शाम आधा चम्मच की मात्रा में लेकर पानी के साथ खाने से मुंह की दुर्गंध की शिकायत दूर हो जाती है। 1 चम्मच सेब रस सिरके को 1 गिलास पानी में डालकर अच्छी तरह मिक्स करें। इस मिश्रण को अपने भोजन से पहले पी लें। ये उपाय भी मुंह से आने वाली बदबू को कम करता है। तो ये थे मुंह की बदबू को दूर करने के कुछ घरेलू उपाय। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक करें। तो अगली बार मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। धन्यवाद।